नॉर्मल दिखने वाले ऐसे जानवर जो पुराने समय में नॉर्मल तो बिल्कुल नहीं हुआ करते थे। सबसे पहले हमारे मासूम से डॉग्स, जिन्हें आज के टाइम में लोग अपने घरों में पालते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि पहले के टाइम में इन्हें कोई पालता होगा, क्योंकि ये है एक बेयर डॉग जो कि किसी भी एंगल से मासूम नहीं लगता। नेक्स्ट ड्रैगन फ्लाई, जिन्हें हिंदी में व्याध पतंग कहते हैं, ये मुझे भी नहीं पता था, मैं तो हेलीकॉप्टर बोलता हूँ। एनीवेज ये इतने बड़े हुआ करते थे एक इंसान के कंपैरिजन में। अब तो सच में हेलीकॉप्टर नेम सूट कर रहा है। बात तो सही है। नेक्स्ट मिलीपीड, आज के टाइम में ये बहुत छोटे होते हैं, लेकिन हमेशा से ऐसा नहीं था। पहले ये इतने बड़े हुआ करते थे जिसके ऊपर बैठकर आप सवारी कर सकते हो। नेक्स्ट स्लॉथ, ये ज्यादातर अब पेड़ों पर ही रहते हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं था क्योंकि ये इतने बड़े हुआ करते थे। और इस इमेज में आप देख सकते हो एक इंसान के कंपैरिजन में।